हम्म। आरएल मशीन, ये रेंडर का मशीन का बॉडी हॉट हो जाता है, उसी के रिपेयरिंग गर्म हो जाता है मशीन। दस मिनट चलाता है मशीन, पूरा गर्म हो जाता है, उसी का रिपेयरिंग करेंगे अभी। क्यों बॉडी हो जाता है अभी। ये वैसे 10-15 मिनट चलाते थे, वो पूरा बॉडी हॉट हो जाता था, गर्म हो जाता था। इसी के लिए इसको रिपेयरिंग करके देखते हैं, खोल के देखते हैं इसके अंदर क्या है, क्या प्रॉब्लम है। पूरा कार्बन भी निकाल लिए। इसको भी निकाल लिए। ये बॉडी में अटक जाता है। ये इसका बेयरिंग ख़राब है, ये देखिए पूरा ढोक गया बेयरिंग ख़राब है। पूरा बेयरिंग ख़राब है इनका, बेयरिंग चेंज करेंगे। ये वाला बेयरिंग ख़राब है। कहीं पे इतना इधर से है, खुल गया इसको। ये बेयरिंग इसमें पूरा जाम हो गया है, इसका यही ख़राब है। इसको भी बदलना पड़ेगा, इसको भी बदलना पड़ेगा। इसको ऐसे चोट लगाइए, बेयरिंग पूरा सेट में चला जाए। ऐसे इसको घुसाइए। बेयरिंग को भी निकालेंगे। तेईस 6,000 6,000।
थोड़ा चोट चोट मार देंगे इसको। मर्जी यहाँ का बेयरिंग का वो असर नहीं है, या भी अंदर मत घुसाइए ज़्यादा, इसके बराबर रखिए। अंदर जाएगा वो असर। इसका 608 नंबर बेयरिंग जैसा
अभी बॉडी हॉट नहीं हुआ था, इसका प्रॉब्लम था। वो आज ये जो बेयरिंग था इसका पूरा ये प्रॉब्लम था, उसके लिए हम पूरा बेयरिंग चेंज कर दिए। मशीन अभी गर्म नहीं होगा, ऐसे रिपेयरिंग कीजिए। आप मेरा चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, उसके साथ बेल आइकन भी दबा दीजिएगा और शेयर भी कर लीजिएगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो।